नमस्कार, मैं हूं केशवराज और आप देख रहे हैं न्यूज़ फॉर भारत। पुणे में बारिश के कहर से हुई 15 लोगों की मौत। पुणे के तालाब मस्जिद इलाके में एक सोसाइटी की 20 फुट ऊंची दीवार मजदूरों के घर पर गिरने से 15 लोगों की मौत हो गई और 2 लोग बुरी तरह से जख्मी हो गए। राहत बचाव टीम के द्वारा भी सिर्फ 3 ही लोगों को वहां से बचाया जा सका। दीवार के गिरने से वहां के आसपास की जगहों को भी काफ़ी नुकसान हुआ। यह घटना देर रात को हुई जब लोग गहरी नींद में सोए हुए थे। पुलिस ने बताया कि निर्माण स्थल पर काम करने वाले मजदूरों के लिए वह झोपड़पट्टियां बनाई गई थी। एक अधिकारी ने बताया कि ये घटना शुक्रवार की रात को 1:45 बजे हुई। अधिकारी ने बताया कि ये घटना शुक्रवार की रात को 1:45 पे हुई। पुणे के जिला कलेक्टर नवल किशोर राम ने कहा, भारी वर्षा के कारण दीवार ढह गई। इस घटना से बिल्डिंग निर्माण कंपनी की लापरवाही सामने आ रही है। 15 लोगों की मौत कोई छोटी बात नहीं है। ज़्यादातर बिहार और बंगाल के ही मजदूर थे वहां पे काम करने के लिए। पीड़ितों को सहायता जा रही है। मुंबई के चेंबूर इलाके में भी बीती रात दीवार ढह जाने की घटना हुई। देर रात 2 बजे दीवार ढह जाने से अनेक रिक्शा गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। घटनास्थल पर फायर ब्रिगेड मलबा हटाने के लिए पहुंची। ऐसे ही ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहें न्यूज़ फॉर भारत।